ये हमारा टायर निकल चुका है। और जो नया टायर है, नया टायर आपको मैं दिखा देता हूँ। ये हमारा नया टायर है और मिशलिन का टायर है। मिशलिन का टायर लगा रहे हैं हम, पायलट स्ट्रीट 2। टायर चेंज करते हुए एक ही आदमी है, हवा डाल दिया गाड़ी में। अपने आप डालें क्या? ये तो डाल लो। डाल लेते हैं। हवा खुद ही है। ये हमारा नया टायर आते हुए। इसका फ्रंट वो देख लेना, ऐसे घूमेगा। ये ना ऐसे जाएगा। एक बार दोबारा देख लो, है ना। मैसिंग जाएगा। ऐसे में डिस्क ब्रेक इस साइड है, इसकी डिस्क ब्रेक इस साइड है। हाँ, एक्सीलेटर साइड, मतलब ऐसे घूमेगा ना। ऐसे। देखना है उसका क्या हिसाब किताब है, कैसे पता चलेगा क्या हिसाब किताब है। किस में भर रहे हो? गाड़ी में 35 35 की हवा। और कैसे वो चेक 11-12 बजे दिखा रही है। अब देखना पड़ेगा, आप देखना पड़ेगा कैसे। मीटर के सामने क्या है उसको समझ नहीं आ रहा। करना कितनी घंटे 35 किसपे 35 ना 35। हिसाब क्या है। कर चेक कर टायर रेडी हो चुका है। ये हमारा नया टायर बाइक में लगाएंगे। ये हमारा ओल्ड टायर। चलो दोस्तों, मिलते हैं बाइक के पास। उठ रखी है अभी तो। लग रहा साइज सही।
वैसे हमें तो अगर वो वाला साइज लाते ना वो और भी भयंकर लगता। एक इससे भी बड़ा लग रहा था। हथौड़ी लेना दो विक्की, हथौड़ी पकड़ा दो। तो बाइक तैयार हो चुकी है। ये रहा पीछे का रियर टायर और फ्रंट का ये वाला टायर है। पैटर्न एक ही है।